अल्लाह ताला ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को बेपनाह मौजिज़ात और खूबसूरत सिफात से नवाजा था। कुरान मजीद में हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद सिर्फ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ही वो पैगंबर हैं जिन्हें खलीफा के लक़ब से पुकारा गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उन पर ज़बूर नाजिल फरमाई जो 150 सूरतों पर मुश्तमिल हम्द व सना और दुआओं का मजमुआ थी। अल्लाह ने उन्हें ऐसी दिलनशीन और सहरंगेज आवाज अता फरमाई थी कि जब वो ज़बूर की तिलावत करते तो हवा में उड़ते परिंदे थम जाते, पहाड़, दरख्त और जिन्न इंस उनके साथ अल्लाह की तस्बीह करने में महव हो जाते। आज तक लहने दाऊदी खूबसूरत आवाज के लिए ज़रबुल मसल है। उनके लिए तिलावत इतनी आसान कर दी गई थी कि वो घोड़े पर जीन किसने का हुक्म देते और जीन किसे जाने से पहले पूरी ज़बूर तिलावत कर चुके होते।